Hello and welcome back to Dronacharya IAS YouTube channel. You are watching Daily Editorial Analysis covering 12th May 2022. इस वीडियो लेक्चर में हम आज के इम्पॉर्टेंट एडिटोरियल्स कवर करेंगे. वी विल बी कवरिंग द टॉपिक्स अबाउट द बिटर डिस्प्यूट ओवर द इंडियाज पैंडमिक मोर्टैलिटी. कोविड 19 के दौरान जो मोर्टैलिटी हुई है उनके नंबर्स को लेकर जो डिस्प्यूट है उसे यहाँ पे हम समझेंगे. देन विल अंडरस्टैंड द मेडिकल टर्मिनेशन ऑफ प्रेगनेंसी एक्ट द रिलेटेड इशूज एंड देन देर वॉज अन आर्टिकल इन द हिंदू न्यूज़पेपर related to ecologism. So we'll understand what is ecologism and we'll see ki kaun kaun se perspective iske ho sakte hain. So let's begin with it. To chaliye shuruaat karte hain. So the title of this editorial is The Bitter Dispute Over India's Pandemic Mortality. And this article has been written by Ashish Gupta and Murad Banaji. Now according to the latest news, ये काफ़ी ज़्यादा recently pop up हो रहा है that exactly how many people died in India as a result of COVID-19 pandemic. ये जो question है इससे काफ़ी बड़ा fuzz create हो चुका है. Now इस question की वजह से एक तरह का heated argument शुरू हो चुका है, especially after when the World Health Organization WHO estimated that India's pandemic excess deaths are at around 4.7 million. So pandemic के दौरान इंडिया में 4.7 million deaths हुई हैं. ये जो डाटा है, ये जो estimation की गई है, this is done by WHO. However, government of India has issued a strong worded response to this, whereas the media houses and editors are also jumping into this. तो ये काफ़ी बड़ा एक इशू बन चुका है दैट एग्जैक्टली हाउ मेनी पीपल डाइड इन इंडिया एज अ रिजल्ट ऑफ कोविड 19 पेंडेमिक. इस आर्टिकल में कुछ ऐसे फैक्टर्स मेंशन किए गए हैं दैट वी नीड टू कंसिडर. सो व्हाट आर दोज फैक्टर्स? सबसे पहले अगर हमें ये कहना है कि प्रिसाइसली कितनी एक्सेस डेथ्स हुई हैं इंडिया में ड्यूरिंग द नोवल कोरोना वायरस पेंडेमिक, दिस विल नेवर बी नोन. See, all the mortality studies, including the latest from the WHO, it involves choices about what data to include, how to fill the gaps, and how to deal with uncertainty. So there is always be a room for debate and disagreement about these choices. Also, jo estimates kiye gaye hain, this comes up with uncertainty and depends upon choices. Like for example, WHO estimate करता है that there is drop from 4.7 million to 4.4 million. Now अगर हम यहाँ पे pandemic period को मान के चलें कि ये April 2020 से लेकर July 2021 तक है, तब जो data आता है वो 4.7 million का आता है. लेकिन अगर हम January 2020 को लेकर से लेकर December 2021 तक देखें तो data 4.4 million आता है. तो हमेशा ही इट डिपेंड्स, देर वुड बी अनसर्टेनिटी एंड इट विल डिपेंड अपॉन द चॉइसेस. सो अनसर्टेनिटी का मतलब ये भी नहीं कि हम कम्प्लीटली या फिर टोटल इग्नोरेंस की तरफ चले जाएं. इवन जो सबसे ऑप्टिमिस्टिक रीडिंग रही है डाटा की, इट पुट्स द एक्सेस डेथ्स एट 6 or 7 टाइम्स व्हाट द ऑफिशियल कोविड 19 डेथ. जो ऑफिशियल कोविड 19 डेथ्स आई हैं, तो अगर ऑप्टिमिस्टिक रीडिंग भी लेकर चलें तो वो भी इसको 6 to 7 टाइम्स रखती है. तो इस तरह की स्टडीज़ को गवर्नमेंट ने किस तरह रिस्पॉन्ड किया है, दैट इज़ ऑल्सो इम्पॉर्टेंट. सी, सो देर आर मैनी स्टडीज़ जो कि इंडिया में जो पैंडमिक एक्सेस डेथ्स हुई हैं इसे प्रोजेक्ट करते हैं दैट इट वॉज बिटवीन 3 to 5 million एंड हैज़ बीन मेट बाई द स्ट्रिंजेंट गवर्नमेंट्स रिबटल्स. Now, government का ये जो rebuttals हैं, they have highlighted the uncertainty, which is valid, and then jumped without justification to claim that there are no excess deaths beyond the recorded COVID-19 death. तो ये भी एक issue यहाँ पे आ जाता है. तो अब ये government का जो stand है, इसका implication क्या है, इससे issues क्या जुड़े हुए हो सकते हैं? Now, ये जो latest WHO की जो study आई है, in response to this, government has said that India strongly objects to the use of mathematical model for projecting the excess mortality estimates in the view of availability of authentic data.
तो यहाँ पे इंडिया जो मॉडल यूज़ किया गया है, यू नो, जिसके थ्रू WHO ने मोर्टैलिटी एस्टिमेट्स किए हैं, उसके क्वेश्चन किया है कि वी डोंट, यू नो, वी स्ट्रांगली ऑब्जेक्ट दिस मैथमेटिकल मॉडल जब हमारे पास ऑथेंटिक डाटा की अवेलेबिलिटी है. नाउ जो ऑथेंटिक डाटा यहाँ पे जो इन क्वेश्चन आया है, अगर हम ऑथेंटिक डाटा की बात करें तो हमारा जो सिविल रजिस्ट्रेशन सिस्टम है CRS, उसमें जो मोर्टैलिटी डाटा आता है दैट इज़ द ऑथेंटिक डाटा. एंड देर आर टू इम्प्लीकेशंस ऑफ इट. नंबर वन, कि जो CRS का जो डाटा था, जो सिविल रजिस्ट्रेशन सिस्टम का जो डाटा था, दैट हैज़ बीन इग्नोर्ड बाय द रिसर्चर्स. या फिर जो CRS का डाटा है, इट डज़ नॉट सपोर्ट द एस्टिमेट्स ऑफ हाई पेंडेमिक मोर्टैलिटी. तो अगर ये दोनों इम्प्लीकेशंस लेके चलते हैं तो बोथ ऑफ दीज आर रॉन्ग. सो इश्यूज़ आर मेनली कि जो पेंडेमिक मोर्टैलिटी के जो एस्टिमेट्स किए गए हैं, इंक्लूडिंग दोज ऑफ WHO, दे आर लार्जली डाटा ड्रिवन एंड द मेन डाटा सोर्स इज द सिविल रजिस्ट्रेशन सिस्टम. एंड ये जो डाटा है ये स्ट्रांगली जो हाई पेंडेमिक मोर्टैलिटी है उसे सपोर्ट करता है. सो यहाँ पे जो मॉडलिंग है दैट गवर्नमेंट ऑब्जेक्ट्स टू दिस, यू नो, इट्स लार्ज सिंपल डाटा एनालिसिस एंड टेक्निक्स फॉर फिलिंग द गैप्स इन डाटा. तो यहाँ पे इट इज़ एंटायरली अनअवॉइडेबल बिकॉज इफ वी आर टू यूज द सिविल रजिस्ट्रेशन सिस्टम डाटा टू एस्टिमेट द एक्सेस मोर्टैलिटी. तो क्या जो ह्यूज मोर्टैलिटी सर्ज है, कैन दिस कैन बी एक्सप्लेन्ड थ्रू द इंक्रीज रजिस्ट्रेशन कवरेज? नाउ सी, इट इज़ पॉसिबल इन सम स्टेट्स कि जो रजिस्ट्रेशन कवरेज है वो पेंडेमिक के दौरान इम्प्रूव हुई है, बट जो ओवरऑल रजिस्ट्रेशन है वो प्रॉबेबली ड्रॉप हुई है ड्यूरिंग 2020. डाटा फ्रॉम द गवर्नमेंट्स लेटेस्ट नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे दिस सजेस्ट दैट डेथ्स दैट अकर्ड इन 2020 वर लेस लाइकली टू बी रजिस्टर्ड देन द डेथ्स इन 2019. 2020 में जो डेथ केसेज आए हैं वो कम रजिस्टर हो पाए हैं एज़ कम्पेयर टू 2019. एंड बर्थ रजिस्ट्रेशन डाटा, अगर हम इसे सिविल रजिस्ट्रेशन सिस्टम पॉइंट में देखें, इट इज़ इन द सेम डायरेक्शन एज वेल. 2017-18 में जो रजिस्ट्रेशन डाटा था वो 5% इंक्रीज़ हुआ, 18-19 में 7% इंक्रीज़ हुआ, लेकिन 2020 जब आया तो बर्थ रजिस्ट्रेशन जो थी वो डिक्रीज हुई. सो वॉट कुड बी द वे फॉरवर्ड? सी, जो करंट स्टेट ऑफ अफेयर्स हैं, दिस हाईलाइट्स द वैल्यू ऑफ इंडियाज CRS डाटा एंड द नीड टू स्ट्रेंथन द CRS. जो हमारा सिविल रजिस्ट्रेशन सिस्टम है, हमें इसे स्ट्रेंथन अप करना होगा. ये आर्टिकल द हिंदू में पब्लिश हुआ है, द बिटर डिस्प्यूट ओवर इंडियाज पेंडेमिक मोर्टैलिटी. सो यू शुड नो कि इस पूरे इशू को लेकर क्या कौन कौन से पॉइंट्स रेज हो रहे हैं. तो बेसिकली नटशेल, गवर्नमेंट इज़ क्वेश्चनिंग द मेथोलॉजिकल वे ऑफ कैलकुलेशन विच इज़ डन बाय द WHO एंड वी बेसिकली आर रिलाइंग ऑन द सिविल रजिस्ट्रेशन डाटा. मूविंग अहेड, आर नेक्स्ट न्यूज़ आर्टिकल डील्स विद द इशू ऑफ अबॉर्शन. सी, द इशू ऑफ अबॉर्शन इज़ अगैन इन द न्यूज़ इंटरनेशनली एज वेल, एंड दिस आर्टिकल इज़ रिटन बाय अनुभा रस्तोगी विद द टाइटल Still a long way for termination as an unconditional right. And इससे क्योंकि recently internationally जो abortion का issue है वो news में है, तो this brings into the picture the legal status of abortion in India. इस news article में basically abortion का जो legal system है India में, उसे यहाँ पर highlight किया गया है. That is what we need to know. So under IPC, voluntarily causing, if not caused in good faith, a woman to miscarry is an offense. अगर voluntarily किसी women को miscarry करवाया जाता है, it is an offense and इसे लेकर jail हो सकती है up to the term of 3 years or fine or both. This is according to IPC. But then we have MTP Act, the Medical Termination of Pregnancy Act 1971. So this act was enacted to legalize the access to abortion in certain circumstances. Kuch circumstances mein abortion ko legalize karne ke liye Medical Termination of Pregnancy Act 1971 laya gaya. So this act provided the exception to the IPC provision. So in case of abortion in certain circumstances,
सो द परमिशन टू टर्मिनेट द प्रेगनेंसी वाज सॉट फ्रॉम द जुडिशरी. तो बहुत सारे केसेस में ये होता था कि कोर्ट्स हैड टू रूल दैट द राइट ऑफ प्रेग्नेंट वुमेन टू डिसाइड ऑन द कंटिन्यूटी ऑफ हर प्रेगनेंसी, सो इट इज़ पार्ट ऑफ हर राइट टू हेल्थ एंड राइट टू लाइफ. एंड ये जो राइट है ये नॉन नेगोशिएबल है. जिसके बाद जो मेडिकल टर्मिनेशन ऑफ प्रेगनेंसी एक्ट है 1971, इसे 2021 में अमेंड किया गया और इसके स्कोप्स को ब्रॉडन अप किया गया. स्पेशली यहाँ पे जो सर्कमस्टांसेस इन विच द मेडिकल टर्मिनेशन ऑफ प्रेगनेंसी इज अलाउड आफ्टर 2021, कौन कौन से ग्राउंड्स हैं. वन, इफ द कंटिन्यूशन ऑफ प्रेगनेंसी इन्वोक्स अ रिस्क टू द फिजिकल मेंटल हेल्थ और लाइफ ऑफ द प्रेगनेंट लेडी. अगर प्रेगनेंसी कंटिन्यू करने से जो प्रेग्नेंट वेमेन हैं अगर उनके फिजिकल मेंटल हेल्थ और लाइफ पे अगर डेंजर आता है तो ऐसे केस में अबॉर्शन अलाउड है, टर्मिनेशन अलाउड है. इफ अ प्रेगनेंसी इज रिजल्ट ऑफ रेप, इट इज़ बिकॉज ऑफ द फेलियर ऑफ कॉन्ट्रासेप्टिव एंड इट इज़ यूज टू लिमिट द नंबर ऑफ चिल्ड्रन, तो ऐसे केस में अगर प्रेगनेंसी की कंटिन्यूशन होती है दिस कुड बी अ ग्रेव इंजरी टू द मेंटल हेल्थ ऑफ द प्रेगनेंट वुमेन. तो इस केस में भी जो टर्मिनेशन जो है प्रेगनेंसी की वो अलाउड है. और अगर प्रेगनेंसी की कंटिन्यूशन से जो इन्फेंट चाइल्ड है उसके ऊपर सब्सटेंशियल रिस्क आता है इन द फॉर्म ऑफ सीरियस फिजिकल एंड मेंटल एबनॉर्मैलिटी, एट दैट पॉइंट ऑफ टाइम ऑल्सो द टर्मिनेशन इज अलाउड. बट हेयर वी हैव डिफरेंट सिनारियोज. नाउ जो हमने अभी जो रीजंस डिस्कस किए इसके बेसिस पे प्रेगनेंसी टर्मिनेट की जा सकती है कीपिंग इनटू कंसिडरेशन द जेस्टेशनल एज ऑफ द प्रेगनेंसी एंड जिसके बाद मेडिकल ओपिनियन लेना होता है फॉर मेडिकल प्रैक्टिशनर हु इज रजिस्टर्ड अंडर द एमटीपी एक्ट, इट इज़ ऑल्सो रिक्वायर्ड. तो अगर अप टू 20 वीक्स ऑफ जेस्टेशनल एज है सो एट दैट पॉइंट टाइम ओपिनियन ऑफ अ सिंगल रजिस्टर्ड मेडिकल प्रैक्टिशनर इज नीडेड. अगर 20 to 24 वीक्स के बीच की का जेस्टेशनल पीरियड है सो एट दैट पॉइंट द ओपिनियन ऑफ टू रजिस्टर्ड मेडिकल प्रैक्टिशनर्स इज नीडेड. दिस इज एप्लीकेबल टू वेमेन, ईदर दे आर सर्वाइवर ऑफ यू नो सेक्स असोल्ट रेप और इंसेस्ट, माइनर्स, वेमेन विद मेजर फिजिकल डिसेबिलिटी, मेंटली इल वेमेन, फीटल malformation, incompatible with life, change of marital status during the ongoing pregnancy, let's say either widowhood or the divorce. तो ऐसे केस में टू रजिस्टर्ड मेडिकल प्रैक्टिशनर्स के साइन लेने होंगे और 20 to 24 वीक्स में जो अभी हमने केसेस डिस्कस किए उन्हीं वही जो जो टर्मिनेट है जो प्रेगनेंसी टर्मिनेट करवा सकता है. लेकिन अगर बियॉन्ड 24 वीक्स हो जाए तो ऐसे केस में मेडिकल बोर्ड का जो ओपिनियन है वो मायने रखता है. मेडिकल बोर्ड जो कि हर एक स्टेट में सेटअप किए गए हैं एज पर द लॉ, सो मेडिकल बोर्ड डिसाइड्स इन दिस एंड द अबॉर्शन कैन ओनली बी परमिटेड ऑन द ग्राउंड ऑफ फीटल एबनॉर्मैलिटीज. एंड इन एक्सेप्शन टू ऑल ऑफ दीज यू नो द डिफरेंट सिनेरियोज, pregnancy can be terminated at any time by a single registered medical practitioner if necessary to save the life of the pregnant woman. So these are different scenarios jisme gestational age ko dekhte hue jo termination hai wo allowed ki jati hai. But there are some associated issues with it. The law does not acknowledge the right of a pregnant woman or the pregnant person to decide on the discontinuation of the pregnancy. So especially after the Right to Privacy Act, it has been argued that the right of the pregnant person to continue a pregnancy or not has to be the part of right to privacy and right to life. Lekin jo amended law hai, it does not fall in sync with this judgment. The amended law is also not in sync with the other central laws like the laws on the persons with disability, you know, on mental health, transgender persons. This is to name a few. So the amendments did not remove the ambiguity between the, you know, the MTP, Medical Termination of Pregnancy Act. Similarly, POSCO, the Protection of Children from Sexual Offence Act, Drugs and Cosmetics Act. These are to name few. तो यहाँ से जो एम्बिग्यूटी है वो रिमूव नहीं होती है.
दिस इज वॉज यू नो दैट वॉज डिस्कस्ड इन दिस आर्टिकल बाय अनुबा रस्तोगी. दिस इज पब्लिश्ड इन द हिंदू न्यूज़ पेपर. मूविंग अहेड आर नेक्स्ट टॉपिक द नेक्स्ट आर्टिकल इज शैलो एंड डीप इकोलॉजिज्म. नाउ इन दिस कॉन्टेक्स्ट वी हैव थ्री ऑब्जेक्टिव्स. फर्स्ट ऑफ ऑल वी विल लर्न द कॉन्सेप्ट ऑफ इकोलॉजिज्म एंड देन वी ऑल्सो वी गोना लर्न द टू स्टाइल्स ऑफ इकोलॉजिज्म एंड द ऑब्जेक्टिव्स ऑफ डीप इकोलॉजिज्म. सो इंडिया इज राइट नाउ फेसिंग द अनरिलेंटिंग हीट वेव. एंड हीट वेव कोई नई चीज़ नहीं है. दिस हैज़ बीन अ रियालिटी फॉर ओवर हंड्रेड्स ऑफ ईयर. बट इट इज़ मोर एक्सट्रीम एंड फ्रीक्वेंट एंड प्रोलॉन्ग्ड हीट वेव्स इन द रिसेंट टाइम्स हैज़ एक्सपोज द लॉन्ग टर्म इफेक्ट्स ऑफ क्लाइमेट चेंज विच हैज़ बेसिकली यू नो एक्सक्रबेटेड दैम. इंडिया में हीट वेव का आना ये कोई नई बात नहीं है, लेकिन इस हीट वेव का काफ़ी एक्सट्रीम होना, काफ़ी फ्रीक्वेंटली आना और काफ़ी प्रोलॉन्ग्ड रहना, दिस इज़ एक्सपोजिंग द कॉज ऑफ क्लाइमेट चेंज. तो सबसे पहले इकोलॉजिज्म का कॉन्सेप्ट समझते हैं. ये जो कॉन्सेप्ट है 1970s में इमर्ज होता है जब नॉर्वे के फिलोसोफर आर्नी नेस दे सॉट टू लुक बियॉन्ड द पॉपुलर पोल्यूशन एंड द कंजर्वेशन मूवमेंट्स ऑफ हिज मिलेनियम टू एड्रेस द एनवायरमेंटल डिग्रेडेशन. वो इससे थोड़ा ऊपर उठे एंड ही व्यूड द नेचर एंड देमसेल्व्स एज टू कंपीटिंग एंटिटीज एंड देन ही यू नो एस्टैब्लिश्ड अ मास्टर एंड स्लेव डायनेमिक. सो देर आर टू स्ट्रैंड्स ऑफ एनवायरमेंटल फिलॉसफी यू नो जो कि नेचर और ह्यूमंस के बीच में जो नेचर है उसे डिटरमाइन करता है. सो द टू स्टाइल्स ऑफ इकोलॉजिज्म इज शैलो इकोलॉजिज्म एंड डीप इकोलॉजिज्म. दिस इज द कॉन्सेप्ट कि शैलो इकोलॉजिज्म क्या है और डीप इकोलॉजिज्म क्या है. शैलो इकोलॉजिज्म कैन ऑल्सो बी कॉल्ड एज वीक इकोलॉजिज्म. दिस रेफर्स टू द फिलॉसफी वेर इन द प्रेजेंट लाइफ स्टाइल इज कंटिन्यूड बट विद स्पेसिफिक ट्वीक्स टू मिनिमाइज द डैमेज टू एनवायरमेंट. ही टर्म दिस पावरफुल एंड फैशनेबल फाइट अगेंस्ट पोल्यूशन रिसोर्स डिप्लीशन एज अ शैलो इकोलॉजिज्म और इन्वायरमेंटलिज्म. फॉर एग्जाम्पल यूजिंग व्हीकल्स दैट कॉजेज लेस पोल्यूशन, एयर कंडीशनर्स दैट डू नॉट रिलीज द क्लोरोफ्लोरोकार्बन. सो दिस अप्रोच इज शैलो इकोलॉजिज्म. बट इफ यू टॉक अबाउट डीप इकोलॉजिज्म इट रेफर्स टू द फिलोसफी वेर इन द एक्सपोनेंट बिलीव दैट ह्यूमन शुड रेडिकली चेंज देयर रिलेशन विद द एनवायरमेंट विद द नेचर. This rejects the shallow ecologism. It prioritizes human above nature. And it aims to preserve nature and subsequent to the environment destruction. For example, the wealthier countries are responsible for the majority of carbon emission. For example, United States, it continues, it basically constitutes 5% of the world's population. But it consumes 17% of world's energy consumption. तो deep ecologism में human को अगर you know prioritize किया जाता है then to preserve the nature, this is called as deep ecologism. Now if we understand the objective of deep ecologism, it aspires to sustain nature by making large scale changes to our lifestyle. For example, we are limiting the commercial farming, we are reducing the artificial fattening of the milk, we are not doing reshaping of the transport system. In addition, it shifts the attention from pollution and conservation narratives to boost the policy formulation and implementation. And jo bhi policy banegi, it must include the technical skills and inventions which are ecologically responsible. In addition, deep ecologism basically advocates for re-evaluation of the survival of the fittest doctrine. ये survival of the fittest doctrine की re-evaluation को advocate करता है. It advocates that the doctrine should be understood through the perspective of cooperation and coexistence with the nature.
as opposed to the competition, exploitation and domination. So the deep ecologist, they prioritize a principle which is called as live and let live attitude over either you or me. This is the approach of the deep ecologist. So what are the issues in shallow ecologism? So there's a narrow focus on pollution and conservation movements. It is the counterproductive of it. For example, we have some projects implemented only to solve the pollution, which is, you know, generates the evil of the different kind. Like if you install the pollution control device, it may increase the cost of living, but leading to an increase in class, a difference in class. Environment becomes more vulnerable when decisions are strongly influenced by majority rule, without taking the local interest into consideration. So, we should adopt ethically responsible ecologism, which operates in the interest of all the economic classes. There should be decentralization of the decision-making process, and this can be done by strengthening the local autonomy. A holistic approach is needed to solve the environmental crisis. It demands avoiding adoption of vague and global approaches. It should acknowledge the regional differences and the disputes under the under and the overdeveloped countries. The responsibility of saving, you know, climate crisis falls on both the policymakers, scientists, and ecologists. Therefore, the political class or those who are in position of power should be held accountable. So again, this article is, this entire discussion that we had, this is based on the shallow and deep ecologism, which is an article published in the Hindu newspaper. That is all for this video. Aaj ke is video ke liye itna hi. Thank you so much for watching. I will see you all in my next one. Thank you.